हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ है आशुतोष गुप्ता। हाँ जी सर, बताइए आपकी क्या परेशानी थी। मैं करीब 40 डेज बैक यहाँ पर आया। उस टाइम पे मेरे सिम्टम्स जो थे, मुझे स्लिप डिस्क था जो कि एमआरआई रिपोर्ट में हर्निएशन शो कर रहा था। एंड डॉक्टर का रिकमेंडेशन भी था। एंड मेरी ना चलने की स्थिति अच्छी थी, ना ड्राइविंग में कर पाता था, क्योंकि मेरा जॉब प्रोफाइल ऐसा है कि मुझे ड्राइविंग ज़्यादा रहती है। एंड सिटिंग में भी काफ़ी इश्यूज थे, लॉन्ग सिटिंग नहीं कर पाता था, लॉन्ग वॉक। तो अल्टीमेटली इट वाज अ वेरी पेनफुल टाइम। कब से था आपको ये प्रॉब्लम। अल्टीमेटली ये मेरी प्रॉब्लम जो है मैं 3 साल से फेस कर रहा था। मैंने होम्योपैथिक ट्रीटमेंट भी लिया, अदर फिजियोथेरेपी ट्रीटमेंट्स भी लिए, बट थोड़ा बहुत आराम आया, बट वैसा कोई कॉन्फिडेंस बिल्डअप नहीं हो रहा था। ठीक है, क्या क्या काम करने में आता था आपको परेशानी। ड्राइविंग में, लॉन्ग सिटिंग, लॉन्ग वॉक एंड एनीथिंग अदर देन बेड पे लेटने के अलावा सारी चीज़ों में मुझे ये पेन रहता था। ठीक है, अब कैसी है आपकी परेशानी। ऑलमोस्ट ये परेशानी ठीक हो ही गई है। चलने में कोई दिक्कत नहीं, झुकने में कोई दिक्कत नहीं, बैठने में कोई दिक्कत नहीं। ठीक है। सारे एक्सरसाइज कर ले रहा हूँ। ठीक है, आपको यहाँ का कैसे पता चला। मैंने एक्चुअली नेट पे सर्च किया था। हाँ। तो मैंने कायरोप्रैक्टर के लिए सर्च किया था, तो हाँ। मुझे स्पर्श वेलनेस क्लिनिक का रिव्यूज़ वगैरह और वो सब मिले डिटेल्स। ठीक है। तो फिर मैंने कॉन्टैक्ट नंबर उससे लिया। कायरो की सेटिंग के बाद कितना रिलीफ मिला आपको, मतलब अच्छा रिलीफ मिला नहीं मिला कायरो की सेटिंग। कायरो के बाद तो शायद हमने जो कायरो किया सब ने, तो उसके बाद तो बैंडिंग एंड जो स्क्वैटिंग वगैरह है वो सब स्टार्ट हो गई थी। ठीक है, और आपने जो गूगल यूट्यूब वगैरह पे रिव्यू देखे क्लिनिक के बारे में, वो फेक है कि सही है वो। नहीं, ऑब्वियस सी चीज़ है कि मुझे मतलब ये बिलीफ नहीं था। नॉर्मली क्या है कि मैंने जो लोगों से सुना है कि ये ठीक नहीं होता, पेन रहेगा ऑल टाइम और सिम्टम्स बने रहेंगे, तो उस हिसाब से मुझे भी डाउट था। आप भी जानते हैं कि मैं मतलब इतने दिनों में बार बार बोलता था सही कि बात है। मुझे भी उम्मीद नहीं हो, मुझे भी उम्मीद नहीं, बट ये धीरे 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 ठीक होता गया। ठीक है। तो अल्टीमेटली नो डाउट ठीक है। ये तो है कि आपको कम आराम मिलेगा और आप ठीक होने की दिशा में चले जाएंगे। ट्रीटमेंट के बारे में कुछ बोलना आपका। ट्रीटमेंट कैसा क्या था आपका। ट्रीटमेंट अच्छा है, इजी है। और कोई भी ऐसी एक्सरसाइजेस या कोई भी इस तरह के इंस्ट्रक्शंस नहीं है जो हम फॉलो नहीं कर सकते। और सारे मतलब ना तो पेनफुल हैं वो कि हमको पेन के साथ बियर करके और फिर और फॉलो अप पे रहना है। ठीक है। तो दूसरी चीज़ जो मैं कहना चाहूँगा कि स्टाफ बहुत अच्छा है। मतलब आप फ्रेंडली नेचर है सभी का, तो आप इजीली एक्सरसाइज कर सकते हैं, उनसे बातचीत करते हुए सारे इंस्ट्रक्शंस फॉलो कर सकते हैं। तो इट वाज लाइक ना फ्रेंडली होम काइंड ऑफ ओके। रिलेशंस विद ऑल। ठीक है, अब आपकी एक्टिविटी चेक कर लेते, खड़े हो जाइए इधर। पहले आप आगे झुक के बता दीजिए। पूरा बेड ही दिया हाँ, था। पूरा आगे झुक के। इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही ना। यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, बस आप पालकी लगा के बैठ बता दीजिए, बैठ के। इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। नहीं, पहले तो ये सब कर ही नहीं सकता था। हाँ, पहले तो ये नहीं कर, अभी तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही कुछ है। भी नहीं, आराम से खाना खा रहा हूँ, ठीक है, तो आप स्क्वेट करके बता दीजिए। बढ़िया। ठीक है। ओके। अच्छा लगा आपको ट्रीटमेंट करवा। बहुत अच्छा है। ऑब्वियस सी चीज़ है कि आप मतलब जब ऐसी स्थिति में थे कि ना ढंग से बैठ सकते थे, मतलब ज़मीन पे बैठना झुकना तो पॉसिबल ही नहीं था। ठीक है। आज डिफरेंट चीज़ें हैं, सारी चीज़ें कर सकते हैं अपन। ओके ओके, थैंक यू सर।